ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਵਾਤੀ ਸਕਸੈਨਾ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਵੇਖ ਰਹੇ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਖਬਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੇ ਵੱਡਾ ਇਤਿਹਾਸਕ ਫੈਸਲਾ। ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਧਾਰਾ 370 ਤੇ ਧਾਰਾ 35A ਕੀਤੀ ਰੱਦ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਲਦਾਖ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੀਤੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ। ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਸਦਨ ਵਿਚ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦਾ ਹਾਈ ਵੋਲਟੇਜ ਡਰਾਮਾ। ਧਾਰਾ 370 ਹਟਣ ਤੇ ਪੀਡੀਪੀ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਪਾੜੇ ਕੱਪੜੇ, ਉਧਰ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਗੁਲਾਮ ਨਬੀ ਆਜ਼ਾਦ। ਧਾਰਾ 370 ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਤੇ ਬੁਖਲਾਈ। ਮਹਿਬੂਬਾ ਬੋਲੀ, ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦਾ ਕਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਉਧਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਭੇਜੇ ਗਏ ਐਡੀਸ਼ਨਲ 8000 ਜਵਾਨ। 84 ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਮਾਮਲੇ ਵਿਚ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ, ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਣ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਇਨਕਾਰ। ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਇਜਲਾਸ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਮਜੀਠੀਆ ਰਹੇ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ। ਸੀਬੀਆਈ ਕਲੋਜ਼ਰ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਸਦਨ ਵਿਚ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ, ਕੀਤਾ ਵਾਕਆਊਟ। ਸਦਨ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੱਲ੍ਹ 10 ਵਜੇ ਤੱਕ ਲਈ ਮੁਲਤਵੀ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਅੱਜ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੇ ਵੱਡਾ ਇਤਿਹਾਸਕ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਧਾਰਾ 370 ਦੇ ਸਾਰੇ ਖੰਡ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੰਵਿਧਾਨਿਕ ਸੋਧ ਕਰਕੇ ਧਾਰਾ 370 ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਾਜ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਆਰਟੀਕਲ 370 ਵਿਚ ਬਦਲਾਅ ਕਰਨ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸੰਕਲਪ ਪੱਤਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਆਰਟੀਕਲ 370 ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਾਰੇ ਖੰਡ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਸੰਕਲਪ ਪੱਤਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਪੁਨਰਗਠਨ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਧਾਰਾ 35A ਅਤੇ 370 ਹਟਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਇਸ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਭਾਜਪਾ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਧਾਰਾ 370 ਅਤੇ 35A ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਦਨ ਵਿਚ 3 ਮਤੇ ਲਏ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਆਰਟੀਕਲ 370 ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਦੂਸਰਾ ਆਰਟੀਕਲ 35A ਨੂੰ ਵੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤੀਜਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਲਦਾਖ ਵਿਚ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਖ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਲਦਾਖ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਕੇਂਦਰੀ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵੀ ਹੋਵੇਗਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਬਣੀ ਰਹੇਗੀ। ਉਧਰ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਵੱਲੋਂ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵਿਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ ਧਾਰਾ 370 ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਸੰਕਲਪ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਿ ਇਹ ਸਦਨ ਅਨੁਛੇਦ 370(3) ਦੇ ਅੰਤਰਗਤ ਭਾਰਤ ਕੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੁਆਰਾ ਜਾਰੀ ਕੀ ਜਾਣੇ ਵਾਲੀ ਨਿਮਨਲਿਖਿਤ ਅਧਿਸੂਚਨਾਓ ਕੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਸੰਵਿਧਾਨ ਕੇ ਅਨੁਛੇਦ 370(3) ਕੇ ਅੰਤਰਗਤ ਭਾਰਤ ਕੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਕੇ ਅਨੁਛੇਦ 370 ਕੇ ਖੰਡ 1 ਕੇ ਸਾਥ ਪਠਿਤ ਅਨੁਛੇਦ 370 ਕੇ ਖੰਡ 3 ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਦਤ ਸ਼ਕਤੀਓ ਕਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੰਸਦ ਕੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਪਰ ਇਹ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਦਿਨਾਂਕ ਜਿਸ ਦਿਨ ਭਾਰਤ ਕੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੁਆਰਾ ਇਸ ਘੋਸ਼ਣਾ ਪਰ ਹਸਤਾਖਰ ਕੀਏ ਜਾਏਂਗੇ ਔਰ ਇਸ ਸਰਕਾਰੀ ਇਸੇ ਸਰਕਾਰੀ ਗੈਜ਼ਟ ਮੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਸ ਦਿਨ ਸੇ ਅਨੁਛੇਦ 370 ਕੇ ਸਭੀ ਖੰਡ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਸਿਵਾਏ ਖੰਡ 1 ਕੇ ਨਾਮਕ ਮੁਕਤਦ ਅਨੁਸਾਰ ਪੜਾ ਜਾਏਗਾ। ਸੰਵਿਧਾਨ ਕੇ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ ਪਰ ਸੰਸ਼ੋਧਿਤ ਬਿਨਾਂ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਵਾਲਾ ਉਤਪਾਦ ਕੇ ਜੰਮੂ ਔਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਰਾਜੋ ਪਰ ਲਾਗੂ ਹੋਣਗੇ। ਇਸ ਬਾਤ ਕੇ ਸਿਵਾ ਅਨੁਛੇਦ 152 ਅਥਵਾ ਅਨੁਛੇਦ 301 ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੀ ਅਪਵਾਦ ਇਸ ਸੰਵਿਧਾਨ ਕੇ ਕਿਸੀ ਨਿਰਣੇ ਅਧਿਆਦੇਸ਼ ਅੰਤਰੀਮ ਨਿਯਮ ਵਿਨਿਮਯ ਅਧਿਸੂਚਨਾ ਨੀਤੀ ਜੈਸੇ ਅਨੁਛੇਦ ਦੀਏ ਸਭਾਪਤੀ ਮਹੋਦਯ ਮੈਂ ਸੰਕਲਪ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਇਹ ਸਭਾਸਣਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਕੇ ਸਮਸਤੀ ਪੁਨਰਗਠਨ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਜੰਮੂ ਔਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪੁਨਰਗਠਨ ਹੂੰ ਕਿ ਜੰਮੂ ਔਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਜਬ ਅਨੇਕ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿਚ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਧਾਰਾ 370 ਅਤੇ ਧਾਰਾ 35A ਹਟਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਲਦਾਖ ਨੂੰ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਨਾਲ ਹੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੁਣ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵੱਖ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਦਨ ਵਿਚ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਹੰਗਾਮੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹਾਈ ਵੋਲਟੇਜ ਡਰਾਮਾ ਵੀ ਕੀਤਾ।
पीडीपी संसद मैंबरां ने अपने कपड़े पाड़ दिते ने अते स्पीकर ने उन्हां नूं सदन विचों बाहर जाण लई आख्या। उते गुलाम नबी आजाद भी धरने ते बैठ गए ने। आजम ने आख्या कि धारा 370 दे अधीन जम्मू कश्मीर नूं भारत नाल जोड़िया गया सी अते इस दे पिछे लखां लोकां ने कुर्बानी दित्तियां ने। उन्हां आख्या कि हजारां नेतावां ने अपने नेता अते वर्कर गवा दिते ने। आजाद ने आख्या है कि 1947 तो हजारां आम नागरिकां दी जान गई है। जम्मू कश्मीर नूं भारत नाल रखण लई हजारां बलिदान होए ने। उन्हां आख्या कि जम्मू कश्मीर अते लद्दाख दे लोक हर हालत विच भारत नाल खड़े रहे ने। आजाद ने आख्या है कि इह इतिहासक दिन है अते इह कोई आम गल नहीं है। उधर जम्मू कश्मीर में धारा 370 नूं हटा दिता गया है। मोदी सरकार का यह इतिहासक फैसला है। इस धारा के हटाए जाने मगरों जम्मू कश्मीर हुण सूबा नहीं रहा। इसके दो हिस्से होणगे, एक जम्मू कश्मीर अते दूसरा लद्दाख। भावें ही जम्मू कश्मीर राज मुड़ गठन बिल 2019 नूं राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई है, पर विरोधी दलों विचाले इस बिल के पास होने कारण बौखलाहट पैदा हो गई है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की मुखी महबूबा मुफ्ती ने धारा 370 हटाने के फैसले को गैर संविधानिक करार दिया है। महबूबा ने आख्या है कि आज का दिन लोकतंत्र का काला दिन है। केंद्र की मोदी सरकार वालों धारा 370 और धारा 35A रद्द करने तो बाद CRPF के एडिशनल 8000 जवान कश्मीर घाटी में तैनात कर दिए गए हैं। देश के वख-वख हिस्सों में भारतीय हवाई फौज के C-17 जहाज के माध्यम नाल फौजियों को कश्मीर भेजा गया है। जम्मू कश्मीर में तैनात फौजियों की गिनती 46,000 हो गई है। पुलिस ने आख्या है कि कानून व्यवस्था बनाए रखने लिए चौकसी के तौर पर घाटी में मोबाइल इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई ने। उन्हें आख्या कि नागरिक सक्रेत पुलिस हैडक्वार्टर हवाई अड्डे और शहर के वख-वख केंद्र सरकार के वख-वख अदारियां जिमें कि महत्वपूर्ण अदारियां के आले दुआले सुरक्षा कर्मचारियों की ताकत बढ़ा दी गई है। श्रीनगर में दाखिल होने और बाहर जाने वाली थावां समेत कई थावां ते सड़कां ते बैरीकेड लगाए गए हैं। उधर कश्मीर नूं लैके हलचल वध गई है, जिथे सूबे की साबका CM अते PDP मुखी महबूबा मुफ्ती अते NCP नेता उमर अब्दुल्ला नूं नज़रबंद किया गया। उधर जम्मू कश्मीर में मोबाइल इंटरनेट सेवा तो लैके स्कूल कॉलेज तक बंद कर दिए गए हैं। सूबे में CRPF भी तैनात कर दी गई है। जानकारी मुताबिक बॉर्डर तो आने वाले रस्ते भी सील कर दिए गए हैं। उधर ही जम्मू यूनिवर्सिटी ने परीक्षावां भी मुलतवी कर दी ने। कश्मीर में ब्रॉडबैंड सेवा भी बंद कर दी गई है। कई जगह से धारा 144 लागू की गई है। हुण वधदे अगली खबर वल। 84 सिख विरोधी दंगा मामले में उम्र कैद की सजा भुगत रहे सज्जन कुमार नूं सुप्रीम कोर्ट वल्लों वड्डा झटका लगे है। सुप्रीम कोर्ट ने सज्जन नूं जमानत देने तो मना कर दिया है। कोर्ट ने आख्या कि अजिहे मामले में जमानत नहीं दे सकते ने। इस तो पहला CBI ने सज्जन कुमार की जमानत का विरोध किया। CBI ने आख्या सी कि सज्जन विरुद्ध अपराध साबित हो चुके ने, नाल ही दूसरे मामले की सुनवाई जारी है अते CBI के काम में रुकावट पा चुके ने। कोर्ट ने CBI के बाकी मुकदमिया का वेरवा मंगया सी। सज्जन की अपील और जमानत पटीशन से सुप्रीम कोर्ट ने CBI नूं नोटिस जारी करके 6 हफ्ते में जिमा मंगया सी। जिक्र खास है कि सज्जन कुमार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करके दिल्ली हाई कोर्ट के उस फैसले नूं चुनौती दी गई है, जिस विच हाई कोर्ट ने सज्जन नूं दिल्ली कैंट इलाके में सिखां दे कतलेआम मामले में दोषी ठहराते हुए उम्र कैद की सजा सुनाई सी। बिहार के पूर्णिया में अज तड़के वड्डा हादसा वापर गया है। मुजफ्फरपुर तो सिलीगुड़ी जा रही बस डिवाइडर नाल टकरा गई है, जिस तो बाद बस विच अग लग गई, जिस कारण अग में झुलसन 20 लोगों की मौत हो गई है। बस हादसे में कई लोग गंभीर रूप नाल जख्मी हुए हैं। अग की सूचना मिलते ही कई लोग हादसे वाली जगह पर पहुंचे ने। उन्होंने बस में लगी अग न बुझाने की कोशिश भी की है, पर 20 लोगों को बचाया नहीं जा सकया। पुलिस हादसे वाली जगह पर पहुंची हुई है। हादसे के कारण जांच की जा रही है। हुण वधदे पंजाब दीआं खबरां वल। पंजाब विधानसभा विच मानसून इजलास दे दूसरे दिन की कार्रवाई हुई है, जिथे इजलास दे दूसरे दिन साबका कैबिनेट मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया अते नवजोत सिंह सिद्धू गैर हाजिर रहे ने। उते ही विरोधी धिरां ने विधानसभा दे इजलास नूं लैके कैप्टन सरकार ते तिखे हमले कीते ने। विरोधी धिरां दे विधायकां दा आखणा है कि विधानसभा सैशन केवल 2 दिनां दा है, जिस विच पंजाब दे वड्डे मुद्दिआं दी गल नहीं हो सकेगी। उन्हां दोष लगाया कि पंजाब सरकार जाण बुझ के लोकां दे मुद्दिआं तों मूंह फेर रही है।
सीबीआई क्लोजर रिपोर्ट नूं लै के अकाली दल वल्लों सदन विच पंजाब सरकार खिलाफ नारेबाजी की गई है अते सदन विच वॉकआउट किया गया। उते सदन की कार्रवाई नूं कल 10 बजे तक लई मुलतवी कर दिया गया। देखो जी, पंजाब दे विच तां है ही मुद्दे, हल तां इन्हां ने कोई कीता ही नहीं। घर घर नौकरी का मुद्दा बड़ा वड्डा है, जिहड़ा नशा नशा अकालिया नाल दे समें नाल भी वध गया। उन्होंने तो शुरू किया, इन्हां ने तो इहनूं कातल बना लिया, और नशे दे नाल बीमारी एड्स वगैरह हो रही है, घर घर हो गया, इंडस्ट्री बन गई है। लॉ एंड ऑर्डर का बड़ा वड्डा मुद्दा है। पानी इन्हां कोलों मतलब जिहड़ा पंजाब का जिहड़ा हक है वह तो लिया नहीं जा रहा, राजस्थान लुट के लैके जा रहा, हरियाणा लुट के लैके जा रहा, और जिहड़ा उहदे विच जहरीला पानी पै रहा पोल्यूशन हो रहा वह तो कर नहीं रहे। जिहड़ा पानी पीण लई सप्लाई कर रहे उहदे विच सारे शहरां दे मुक्सर का बुरा हाल है, कोटपुरा का बुरा हाल है, जैतो का बुरा हाल है, फिरकोल और सीवरेज मिक्स पानी आ रहा। सो ये बड़े वड्डे मुद्दे ने पंजाब के। देखो मुद्दे तो बहुत ने पंजाब के चक्कण वाले, असी सारे मुद्दों नूं जिहड़ा है चक्कांगे, भावें गुरु ग्रंथ साहब महाराज की बेअदबी का जिहड़ा मुद्दा है उहदी क्लोजर रिपोर्ट है, चाहे पंजाब दे विच कानून व्यवस्था की स्थिति है, पंजाब दे विच जो फ्लड के पिछले हालात बने जिहदे नाल करोड़ां रुपयां का नुकसान लोगों का होया, उहदे बारे असी टेकअप करना है। पंजाब के किसानी के दलितां के पंजाब दे विच बेरोजगारी पोल्यूशन धरती हेठला पानी जिस तरह थले गिर जा रहा है, किन्ने ही जड़े ने जिन्हां ते बहुत गंभीर विचार चर्चा करन दी लोड़ है, वो सारे असी लिख के भी दे चुके हैं, अज फिर भी असी मंग करांगे भी उन्हां ते बहस कीती जावे। कुछ होर खबरां वल, श्री गुरु नानक देव जी दे 550वें प्रकाश पुरब नूं समर्पित पाकिस्तान श्री ननकाना साहिब तों सज्जिया कौमांतरी नगर कीर्तन बीते कल डेरा बाबा नानक तों रवाना होके कोटली, सूरतमली, बटाला, नौशहरा, मजा सिंह, धारीवाल तों हुंदा होया गुरदासपुर पहुंचे, जिथे श्रोमणी अकाली दल दे जिला प्रधान गुरबचन सिंह बब्बेहाली अते संगतां वल्लों भरवां स्वागत कीता गया। इस कौमांतरी नगर कीर्तन नूं लै के संगतां विच भारी उत्साह वेखण नूं मिल रहा है, पूरियां तैयारियां नाल संगतां नगर कीर्तन दा स्वागत कर रहियां ने। दस दईए कि अज इह कौमांतरी नगर कीर्तन गुरदास ਸਪੁਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਦੀਨਾਨਗਰ ਅਤੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਲਈ ਰਵਾਨਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੋ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 550 ਸਾਲਾਂ ਦਿਵਸ 'ਤੇ ਪੁਰਬ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਬਟਾਲਾ, ਧਾਰੀਵਾਲ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਸੰਗਤਾਂ ਵਿੱਚ ਐਡਾ ਭਾਰੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਕਿ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਲੈ ਕੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਰਤਾ ਦਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਗੱਲ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨੂੰ ਜੀ ਐਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਜੋਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਜੀ ਆ ਉਹ ਸੜਕ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜੀ ਐਂ ਕਹਿਰੇਗੀ, ਔਰ ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਸਤਿਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। उधर श्री गुरु नानक देव जी के 550वें साला प्रकाश गुरपुरब संबंधी गुरद्वारा नानक झेरा साहिब बिदर कर्नाटका तो आरंभ होया विशाल नगर कीर्तन वफक पड़ावां तो हुंदा होया अलीगढ़ तो चल के आगरा पहुंचया, जिथे सिख संगत अते स्थानक गुरद्वारा साहिब दीआं प्रबंधक कमेटियां ने यात्रा का स्वागत किया। दस दईए कि इस यात्रा दौरान संगतां गुरु साहिबाना दीआं हथ लिखत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के दर्शन कर सकदियां ने, जो कि यात्रा वाली बस विच विराजमान ने। ਮਾ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿਭਿੰਨ ਸੰਪ੍ਰਦਾਇ ਨੂੰ ਲੱਭਿਆ। ਜਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ 550ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ 'ਤੇ ਬਿਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਯਾਤਰਾ ਜੋ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਭ੍ਰਮਣ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨ ਦਾ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮਨ ਸੁਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਵਡਭਾਗੀ ਹਾਂ ਕਿ 550 ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, 600ਵਾਂ ਸਾਲ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਹੋਏਗਾ। ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਦੋਨੋਂ ਬੜੀ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਇਸ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ, 100 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਫੰਡ ਵੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਐਸੇ ਥਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਰਜ ਪੂਰੇ ਸਟੇਟ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜੀਰਣੋਧਾਰ ਕਰਨ 'ਤੇ, ਪੁਨਰਉਧਾਰ ਕਰਨ 'ਤੇ 550 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਜਟ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਕਾਰਜ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆਓ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬੜੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਜਨ ਸਮਰਥਨ ਵਿਭਿੰਨ ਸੰਪਰਦਾਇਆਂ ਦਾ, ਵਿਭਿੰਨ ਧਰਮਾਂ ਦਾ, ਵਿਭਿੰਨ ਧਰਮ ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਮਿਲ। ਪੰਜਾਬ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿੱਚ ਤਾਇਨਾਤ ਕਮਾਂਡੋ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮੁੱਖ ਮੁਲਜ਼ਮ ਸਾਹਿਲ ਸਮੇਤ 3 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਦਰਅਸਲ ਕਮਾਂਡੋ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਫੇਸ 11 ਸਥਿਤ ਨਾਈਟ ਕਲੱਬ ਵਾਕਿੰਗ ਸਟਰੀਟ ਐਂਡ ਕੈਫੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਦੇਰ ਰਾਤ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ।
इस वारदात को अंजाम देने तों बाद साहिल उतों फरार हो गया सी। मुख मुलजम साहिल अमृतसर का रहने वाला दस्सा जा रहा है। जलंधर विखे हवाई फौज विच भर्ती होण आए सैकड़े नौजवानों विचों डेढ़ दर्जन के करीब नौजवान बिजली दी हाई वोल्टेज तार डिगण कारण जख्मी हो गए ने। मिली जानकारी मुताबक हवाई फौज विच भर्ती होण आए नौजवानों लई कोई भी प्रबंध नहीं किया गया सी, जिस कारण कोई चौराहे विच सो गया ते कोई मैदान विच। दस्सा जा रहा है कि BSF चौक कोल PAP की कंध इसे दबा कारण डिग पई अते कंध डिगदिया ही उत्थे सो रहे नौजवानों उपर बिजली की हाई वोल्टेज तार डिग पई। हादसे तो बाद जख्मी हुए नौजवानों सिविल हस्पताल दाखिल करवाया गया। नौजवानों का दोष है कि उन्होंने बुला तो लिता गया पर कोई व्यवस्था नहीं की गई, जबकि हादसे तो बाद भी उन्होंने कोई मदद नहीं की गई। आले दुआले के नौजवानों ने उन्होंने हस्पताल दाखिल करवाया। पौने 7 बजे जी अपने एयरफोर्स की भर्ती चल रही थी जी, इतने PAP ग्राउंड है जिहड़ा इन्हां दा बैक साइड का गेट हैगा जी लद्देवाली रोड का। तो वो जब भर्ती दौरान अपने इन्हां दी दीवार दे नाल लाइन लगी हुई सी बच्चों की जिहड़े कि रिक्रूट आए हुए थे जी भर्ती वास्ते। तो उस टाइम अपने SHO बारादरी तो होर साडी पुलिस टीम मौके पर हाजिर सी, तो एकदम अचानक जिहड़ी है इन्हां दी दीवार सीगी वो अंदरले पासे नूं डिग पई, तो उहदे नाल एक जिहड़ी लाइव वायर सीगी जिहदे च करंट सीगा वो टुट गई, जिहदे करके वो दीवार नाल तार जिहड़ी थल्ले डिगण करके कुछ बंदियां नूं करंट लग गया सीगा। वो बड़ा स्विफ्टली जी अपने SHO साहब ते इन्हां दी टीम ने बारादरी वालिया ने एक्ट किया ते बच्चों नूं जिहड़ा खिंच के साइड ते किया, तो जिहदे करके कुछ बच्चे इंजर्ड भी होए सीगे जिन्हां नूं इमीजिएटली एंबूलेंस एमरजेंसी सर्विसिज वगैरह बुला के सिविल हॉस्पिटल भेज दिता गया सीगा, ते जिन्हां दा जिहड़े जेरे इलाज हैगे ने। मोगा जिले के पिंड सिंगावाला विच करीब 18 साल की लड़की के शकी हालात में मिलन का मामला सामने आया, जिस नाल जिथे हल्की विच कई तरह दीआं चर्चावां ने जन्म लिता है, उत्थे ही इस तरह की घटनावां हरकत करने वाले लोगों खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। मिली जानकारी अनुसार पिंड सिंगावाला स्थित डेरा बाबा साई तकिया के मुख सेवादार उगे समाज सेवी बाबा कुलविंदर साबरी जी कपूरे वाले ने दसाया कि उन्होंने पिंड विचों किसे फोन करके जानकारी दी है कि इस 18-20 साल लावारिस लड़की सड़क के कंडे को बेहोशी की हालत में डिग पई है, जिसके कपड़े भी फटे हुए हैं, लिबड़े हुए हैं, जिसनों कोई सूरत नहीं है। उन्होंने पिंड वासियों के सहयोग नाल डेरे में लिया के कुड़ी नू डॉक्टरी सहायता मुहैया करवाई और लड़की नू होश आने ते पुलिस चौंकी चड़िक तो इलावा समाज सेवी सोसायटी मोगा नू सूचित किया, जिथे पुलिस वालों मामले की गंभीरता नाल जांच की जा रही है। अमृतसर तो BJP के साबका जिला प्रधान अश्विनी ने अज पार्टी मुख दफ्तर विच एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस विच उन्हां नवजोत सिंह सिद्धू ते तंज कसदे हुए कहा कि पिछले लंबे समय तक नवजोत कौर सिद्धू और नवजोत सिंह सिद्धू हलका पूर्वी तो विधायक रह चुके ने, लेकिन अज तक हलका पूर्वी का कोई विकास नहीं हो सके। उन्हां कहा कि दो पुलों का दो बार उद्घाटन हो चुके हैं, लेकिन अजे तक कोई भी कार्य शुरू नहीं हो सकया। इस दौरान उन्हां सिद्धू नूं सलाह दिंदे आख्या कि वह अपनी चुप्पी नूं तोड़ते हुए विकास कार्यां वल ध्यान देण। भारत पाकिस्तान कौमांतरी सड़क सीमा से 14 और 15 अगस्त को देर रात होने वाले हिंद पाक मेले दीआं सारियां तैयारियां मुकम्मल हो गई ने। इस संबंध में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिंद पाक दोस्ती मंच के महासकत्तर सतनाम माणक ने दसाया कि यह 24वां मेला है, जिस विच कलाकार हिस्सा लैणगे। इस तों इलावा उन्हां दस्सिया कि 14 अगस्त को बुद्धिजीवियां ते पत्रकार सैमीनार करनगे, जिस विच अहम मुद्दियां नूं चुक्या जाएगा ताकि दोवां मुल्कां विचाले चंगे संबंधां नूं स्थापित करने लई उचित रणनीति बनाई जा सके। सो इस नाल ही समें दुआ गया देश विदेश दीआं खबरां वेखण लई चढ़दी कला टाइम TV। धन्यवाद। सब्सक्राइब करें चढ़ती कला टाइम TV को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।